अगर हार्ड वैक्स है उसके कान में तो ये सबसे पहला कारण होता है कान में सुन्नपन होना, भारीपन होना और कान में कभी कभी सीटी की आवाज आना। ठीक है, अगर हम तो यंगस्टर जो आजकल आ रहे हैं समस्या लेके, उनमें दो समस्याएं कि कान में सुनाई देना कम आना और कान में कुछ एबनॉर्मल अथवा सीटी की आवाज सुनाई देना। तो सबसे सस्ता इलाज तो यही है कि भाई आप कोई भी ऐसी चीज है या कोई वॉच है, रेडियो है, एफएम है, उसको आप लो वॉइस पे सुन सकते हैं। नमस्कार, मैं अंशुमन शर्मा। हम हैं जीआर मेडिकल कॉलेज के नाक कान गला विभाग में। हम यहाँ बात करते हैं नाक कान गला विभाग के विभाग अध्यक्ष डॉक्टर वेद प्रकाश नार्वेकर से। हम करते जानेंगे कि जो कान में सीटी की आवाज आती है वजह क्या है, कान में जो सीटी सी आवाज आती है उसका क्या कारण है और उससे हम कैसे बच सकते हैं। देखिए एक विस्तृत रिपोर्ट। धन्यवाद। मैं अंशुमन शर्मा। जी अंशुमान जी, धन्यवाद अपने चैनल पे मुझे दोबारा मौका देने के लिए। जैसा कि आपने पूछा कि कान से आवाज आना या कान में सीटी जैसी बजना या कान में कुछ एबनॉर्मल आवाज आना, ये काफ़ी समस्या हमने देखा है कि काफ़ी लोगों में ये समस्या हमको देखने को मिलती है। पर्टिकुलरली हम इसको दो एज ग्रुप में इसको डिवाइड कर सकते हैं। एक तो यंग एज में समस्या आती है, दूसरा थोड़ा ओल्ड एज में, मीन्स अबव 60 ईयर्स। तो पहले हम यंग एज की बात करें। यंग एज में जो कॉमन हमारे पास लोग आ रहे हैं समस्या लेके, एक सबसे कॉमन जो कारण है कान में आवाज आना वो होता है बैक्स और मैल जिसको बोलते हैं, जिसको हम अवॉइड करते हैं। सबसे पहले बेसिक चीज हमको इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि मरीज के कान में मैल तो नहीं है। अगर हार्ड बैक्स है उसके कान में तो ये सबसे पहला कारण होता है कान में सुन्नपन होना, भारीपन होना और कान में कभी कभी सीटी की आवाज आना। अगर हम बैक्स उसका क्लीन कर देते हैं दवा देने के द्वारा तो मरीज की समस्या ठीक हो जाती है। अगर इसके अलावा फिर और भी दूसरे कारण है, बैक्स अगर नहीं है, कान के पर्दे मरीज के ठीक है, तो यंगस्टर जो आजकल आ रहे हैं समस्या लेके, उनमें दो समस्याएं कि कान में सुनाई देना कम आना और कान में कुछ एबनॉर्मल अथवा सीटी की आवाज सुनाई देना। तो इसका जो कारण देखने को आया है वो अत्यधिक मोबाइल का यूज है या फिर मोबाइल के साथ में खासकर ईयरफोन या हेडफोन लगाने की प्रवृत्ति। इसको जब हम ज्यादा समय तक हम हेडफोन को यूज करते हैं तो इतनी जो सामान साउंड है वो ज्यादा फ्रीक्वेंसी के हमारे पास कान में आती है, जिसकी वजह से यंगस्टर और यंग लोगों में ये कान में सीटी आने की या आवाज कम सुनाई देने की ये काफी इंसिडेंट्स अपने को देखने को मिलते हैं। जी सर। दूसरा दूसरा कारण है कि ओल्ड एज में, मीन्स अबव 60। तो 60 में जो समस्या लोगों में आती है उसको हम प्रेसबाइएक्यूसिस भी बोलते हैं, मीन्स एज के साथ में कुछ समस्या आना, जिसमें कि सुनाई कम देना, कान में आवाज आना। क्योंकि जो कान में एक्चुअली हेयर सेल्स रहती हैं, जो कान के 3 पार्ट रहते हैं, बाहर का पार्ट, मिडिल पार्ट और इनर पार्ट। तो इनर ईयर में जो हेयर सेल्स रहती है वो काफी बारीक होती हैं, उनका एज के हिसाब से डीजनरेशन आपका हो जाता है, जिसकी वजह से मरीज को सुनाई कम देना एवं अथवा कान में सीटी जैसी आवाज सुनाई देना। तो इसके लिए पहले मरीज को देखना पड़ता है कि मरीज कहीं डायबिटिक तो नहीं है, हाइपरटेंशन तो नहीं है। अधिकतर करके डायबिटीज अगर अनकंट्रोल रहती है तो उसको अगर हम कंट्रोल करते हैं तो समस्या मरीज की ठीक हो जाती है। बीपी अगर उसका बढ़ा हुआ है, मरीज को नहीं पता है, दवा नहीं ले रहा है या दवा इरेगुलर ले रहा है, तो हम उसको देखते हैं। सबसे पहले हम बेसिक चीजें ये देखते हैं। इसके बाद हम मरीज को कुछ टेस्ट करवाते हैं जिसको हम ऑडियोमेट्री टेस्ट भी बोलते हैं। इसके द्वारा हम देखते हैं कि मरीज में कहाँ पर उसको गड़बड़ है और उसके बाद में इन जांचों को, कॉमन जांचों के बाद में फिर हम उसके इलाज के लिए प्रक्रिया हम चालू करते हैं। इलाज की हम बात करें तो जो यंग एज है, जिनमें कारण हम मोबाइल का बता रहे हैं या जो एक ही फ्रीक्वेंसी की, ज्यादा फ्रीक्वेंसी की आवाज लगातार सुनना, तो उसमें सबसे पहले अवॉइड ई हियरिंग एड का। तो हमको हियरिंग एड को अवॉइड करना है, या आपका काम कंप्यूटर का है तो हियरिंग एड की जगह आप नॉर्मल सिंपल जो स्पीकर को आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद भी अगर मरीज को बहुत ज्यादा समस्या सीवियर कंडीशन में आता है तो फिर हम उसको कुछ दवाएं देते हैं, उसको मतलब वो आवाज से दूर करने के अलावा हम कुछ दवाएं भी देते हैं। उससे द्वारा अगर मरीज अर्ली स्टेज में आता है तो मरीज का ये 100% ठीक होने की संभावना रहती है। कितने साल के बाद ये अगर अपन साल देखें तो कितने साल के बाद ये हमारे पास एवरेज अपन +60 अपन मान के चल रहा है। तो फिर हम ओल्ड एज में बहुत सारे हम कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट जो देते हैं, सस्ते इलाज, मतलब जिसमें कोई ज्यादा मरीज का खर्चा नहीं होना, वो सबसे सस्ता इलाज है। खासकर मरीज को समस्या ये रहती है कि साहब जब मैं रात को, जब मेरे को सन्नाटा हो जाता है तब वो आवाज मुझे ज्यादा महसूस होती है। दिन के में तो उसमें दिन के उजाले में तो भीड़ भाड़ रहती है, शोरगुल रहता है, आवाज नहीं सुनाई देती है, लेकिन रात में जब बिल्कुल सुनसान हो जाता है, सन्नाटा होता है, तो मुझे आवाज ज्यादा सुनाई देती है।
तो उसके लिए सबसे सस्ता इलाज जो हम बता रहे हैं अपने व्यूअर्स के लिए, सुनने वालों के लिए, कि या तो आप कोई, आजकल रेडियो है, आप अपना रेडियो चलाएं लो वॉइस पे, आप रेडियो सुनते हो आपको नींद आ जाए, मतलब वो एक तरह से हम उस आवाज को मास्क कर रहे हैं। जो आपको आवाज सुनाई दे रही है कान के अंदर सीटी की, जो किसी दूसरे को सुनाई नहीं देती, जो सिर्फ आपको देती है, इस बीमारी का नाम टिनाइटस अपन बोलते हैं। तो सबसे सस्ता इलाज तो यही है कि भाई आप कोई भी ऐसी चीज है, या कोई वॉच है, या आपका रेडियो है, एफएम है, उसको आप लो वॉइस पर सुन सकते हैं। और इसके बाद अगर नहीं है तो फिर एक आप या तो हियरिंग एड आते हैं जो इस तरह की आवाज प्रोड्यूस करते हैं, उनको फिर हम कान में लगा सकते हैं। तो ये तो आपके मतलब घरेलू इलाज की हमने जो कह दिया आपको, सारे घरेलू इलाज हैं। बाकी जो इलाज भी आगे भी हैं, लेकिन उसके लिए फिर डॉक्टर की आपको जरूरत पड़ती है। जैसे अगर जल्दी आता है मरीज तो उसमें अब कान में इंजेक्शन भी लगाए जाते हैं, कान के अंदर पर्दे में इंजेक्शन भी लगाए जाते हैं, फिर कुछ ऑपरेशन भी किए जाते हैं इस सब चीजों के लिए। लेकिन वो फिर आपके लिए ये डॉक्टर की सलाह लेना आवश्यक है। तो घरेलू इलाज जो मैंने आपको बताए हैं कि एक तो इसके बचाव और फिर ये इसका ये इलाज। जी सर, मतलब ये कि जो आवाज हमें सुनाई पड़ती है तो हमें खुद ही अवॉइड करनी पड़ेगी, इससे ज्यादा हम ध्यान ना दें आवाज की तरफ जो आवाज लगातार आ रही है, अपना मन कहीं और डाइवर्ट करें। बिल्कुल, जैसे आपने बताया एफएम सुने तो हाँ। हमारा जो मन है वो म्यूजिक में लग जाएगा, जो हमारा दिमाग है, तो वो आवाज ऑटोमेटिक नहीं सुनाई मन हो जाएगा। दूसरा, इसको हम मास्किंग बोलते हैं। मतलब भाई जैसे हम दवाइयां, बच्चों को दवाइयां देते हैं ना, तो वो दवाइयां कड़वी दवा नहीं दी जाती एक्चुअली, उसमें कुछ केमिकल मिलाया जाता है या जो चीज, जिससे उसका जो टेस्ट है वो मास्क हो जाता है। जैसे पाइनएप्पल फ्लेवर में हम देते हैं, तो भाई वो दवाई की जो एक्चुअल जो उसकी स्मेल है उसको हमने मास्क कर दिया है। तो उसी तरह से जो आवाज हमको सुनाई दे रही है मरीज को, जो किसी दूसरे को, उसको हमको मास्क करना है। मतलब उस वाले साउंड से इसको हमको मास्क करना है, जिससे हमको वो आवाज परेशान ना करे। बहुत अच्छा, तो ये घरेलू उपाय बहुत अच्छा बताया सर आपने। जी, बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद।